हे हेयर आई एम बैक विद अ न्यू वीडियो। सो आज का हमारा टॉपिक होगा गाड़ी के रियर सीट्स में काफ़ी मैंने सुना है रैटलिंग की साउंड आती है। और एक हमारे किसी फैमिली मेम्बर ने एक ने कमेंट किया था कि हमारे सब्सक्राइबर थे जिन्होंने कमेंट करके कहा कि भाई यार मेरी गाड़ी में ये रियर सीट वाली प्रॉब्लम आ रही है काफ़ी टाइम से। तो उनकी मैंने एक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मैंने उन्हें स्पेशली कमेंट करके बताया था कि भाई मैं ज़रूर आज आपके लिए वीडियो स्पेशल बनाऊंगा। तो मैंने आज के लिए उसके लिए वीडियो बनाई है उनके लिए स्पेशल। और हमारा बेसिकली टॉपिक होने जा रहा है सीट रैटलिंग क्यों कर रही है पिछली, इसका एक बिहाइंड है रीज़न है बहुत बड़ा। और मैंने भी उसको मेरे में भी कर रही थी बट वो सॉल्व कर ली थी, कंपनी ने उसको सेट करके दिया था। बट वो अगर आप खोलो बंद करोगे तो वो दिक्कत देगी बाद में। उसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ रियर सीट्स पे और चलता हूँ। चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक कर देना और वीडियो शेयर कर देना। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना हर्षित_गंभीर 7767। तो मैं यहाँ पर आपको फ़ोटो दे दूँगा कमेंट की, मतलब कमेंट लिखा होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये कमेंट है और ये सर हमारे जिन्होंने कमेंट करा था। तो चलो करते हैं वीडियो को शुरू। सो बेसिकली ये है हमारी रियर सीट्स और आप देख ही सकते हैं ये रियर सीट लेफ़्ट और ये रियर सीट राइट। सो बेसिकली आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको सीट को ओपन करना होगा। मैं पहले सीट ओपन कर लेता हूँ। ये इसका एक फ्लैप है और ये दूसरा राइट साइड में है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, इन दोनों को ऊपर पुल करेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे पुल करना है। इसको ऊपर करके बस दोनों साइड से और ये खुल जाएगा। तो मैं रियर सीट खोल लेता हूँ, उसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है। सो गाइज बेसिकली दिक्कत हमारे इस पॉइंट पे आती है ये, एंड सेकंड पॉइंट ये है। तो ये जो हमारे हुक्स हैं इसके अंदर हमारी सीट को लॉक हो जाती है और जिसके कारण हमारी गाड़ी में प्रॉब्लम ये हल्का हल्का रैटल करती है, साउंड क्रिएट करती है। तो इसका एक इसके पीछे एक मैंने कर रखा है सिस्टम। यहाँ पर आप या तो डबल साइड टेप लगा दें या फिर यहाँ पर आप ब्लैक टेप को रोल करके इतना मतलब थिकनेस कर सकते हैं, इसकी थिकनेस कर दें, ठीक है, इतनी मतलब मोटी हो टेप। तो इसके कारण जब ये बंद हो जाएगा उसके बाद आप ज़रूर ट्राई करना कि आपकी ये रियर सीट रैटल नहीं करेगी कभी भी। ये सबसे बेसिक और सबसे इजी वे है। तो ठीक है, इसको ट्राई करना और आपकी सीट दोबारा से बंद कर देना और फिर आप गाड़ी चला के देखना, तो बिल्कुल भी रैटल नहीं करेगी। बस यही था इसकी वीडियो, आज की वीडियो में। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर और चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक कर देना और वीडियो शेयर कर देना, ठीक है। तो यही है बस इसका हल, और कोई हल नहीं है। इम्पोर्टेंट अपडेट है चैनल, मैं आपको एक इम्पोर्टेंट अपडेट देना चाह रहा हूँ यार। मेरा एक सब्सक्राइबर है बट वो यार काफ़ी टाइम से मेरे को कह रहे हैं कि आपकी गाड़ी में आप झूठ बोल रहे हो कि भाई कंपनी फिटेड नहीं है, सेंटर लॉकिंग से अपना बेस पार्किंग सेंसर भी नहीं है। यार भाई मेरी गाड़ी 2016 मॉडल है और मेरी गाड़ी ज़्यादा चलती नहीं है। मैक्सिमम महीने हफ्ते में या 2 हफ्ते में एक बारी या 2 बार निकलते हैं मुश्किल से, वो भी 2 या 3 किलोमीटर चलती है। इससे ज़्यादा हम गाड़ी यूज़ नहीं कर पाते, हमारी इतनी यूसेज नहीं है, ठीक है। दूसरी बात करता हूँ कि भाई मेरा है 16 मॉडल, आपका होगा 18 और 19 या फिर जो भी होगा रिसेंट मॉडल होगा। तो मेरा तो जब लॉन्च हुई थी गाड़ी हमने तभी परचेज़ कर ली थी। एंड आप कह रहे हो कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि बेसिकली कहाँ पे सेंटर लॉकिंग आपकी अटैच है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे में वो ऑप्शन नहीं है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट। बेसिकली यहाँ पर आप कह रहे हो कि भाई यहाँ पे आपका सेंटर लॉकिंग का बटन है, भाई देख लो मेरी गाड़ी में नहीं है। मेरी गाड़ी में कंपनी फिटेड सेंटर लॉकिंग ही लगी हुई है। बेसिकली मैं बात करूँ, मेरा 16 मॉडल है गाड़ी का। और सेकेंडली ये पार्किंग सेंसर भी मैंने कंपनी से लगवाए हैं और ये मेरी सेंटर लॉकिंग भी कंपनी से ही लगी है, ठीक है। अगर आपको एड ऑन एसेसरीज का मीनिंग का पता हो ना तो भाई आप बात करना, ठीक है। जब आपको मीनिंग नहीं पता तो आप ऐसे किसी को भी क्या कह रहे हो कि भाई आप कंपनी बदनाम कर रहे हो। दूसरी बात, कंपनी बदनाम करने की बात नहीं है। अगर हम कंपनी बदनाम कर रहे हैं यार, कोई कंपनी क्यों बदनाम करेगा। अगर मैं भी डेटसन का ही ओनर हूँ, कोई मैं किसी और मैं या मैं ऑल्टो चला रहा हूँ तो बात करो यार क्विड चला रहा हूँ। मैं जब डेटसन का ओनर हूँ तो मैं इसकी बुराई क्यों करूँगा, गाड़ी अच्छी है मैं तो खुद कहता हूँ। बट यार जो प्रॉब्लम्स हैं, अगर मान लो आज मैं फेस कर रहा हूँ कल आप भी फेस कर सकते हो या आप भी फेस कर रहे होंगे। बट अगर हम एक वीडियो के थ्रू हम या कमेंट्स के थ्रू हम बात करें कि भाई हम जहाँ मान लो आज मैं ये प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ और आप भी वही प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, तो शायद आपके पास सोल्यूशन होगा उस चीज़ का या मेरे पास होगा। तो इसके थ्रू हम उस चीज़ को हम आराम से ठीक कर सकते हैं या जैसे भी उसको सॉल्व करा जा सकता है। इसलिए हम बात करते हैं भाई यार ये दिक्कत ये वो। कमेंट करने से पहले आप ये सोच लें कि भाई आप क्या सुन रहे हो क्या बोल रहे हो। भाई नॉलेज होनी चाहिए,
तब बात करो। ऐसे मतलब कोई कुछ भी कमेंट करने से कोई फ़ायदा नहीं होता, कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ना, ना किसी और को पड़ेगा। जो देख रहे हैं उन्हें भी पता है, जो भाई जिन्होंने अच्छा कमेंट करे मैं उनको हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, और जो बुरे भी करते हैं मैं उनके भी रिस्पेक्ट कर रहा हूँ। और दूसरी बात, कभी भी आप कह रहे हो कि यार तुम बेइज्जती कर रहे हो कंपनी, बेइज्जती क्यों करूँगा भाई, मेरी क्यों मैं जब खुद डेटसन का ओनर हूँ, वाई शुड आई डू दिस। तो आप पहले वीडियो देखो, पूरी बात सुनो, उसका मतलब निकाल रहा हूँ। अब मैंने आपको पूरा समझा दिया, इसका मतलब अगर आप भी प्रॉब्लम वही फेस कर रहे हो, अगर मैं भी वही प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ, तो शायद हमारे पास दोनों के पास, अगर हम सॉल्यूशन, अगर मैं नहीं निकाल पाए शायद आप निकाल लो, और अगर आप नहीं निकाल पाए शायद मैं उस चीज़ का सोल्यूशन निकालूँ, तो आपकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, इससे मेरी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप कमेंट करके बताओ कि भाई ये दिक्कत है, वो दिक्कत है, तो फ़ायदा ही है ना यार। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं वो गलत कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ। तो वीडियो देखने से पहले पूरा इसको वीडियो को देखा करो, उसके बाद उसका कमेंट करा करो। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक कर देना, वीडियो शेयर कर देना, और लाइक कर दिया करो यार, लाइक नहीं करते। पूरे 100 सब्सक्राइबर्स कराओ जल्दी से जल्दी।